वेलकम टू परीजी ब्लॉग एंड शॉर्ट वीडियो में आपका हार्दिक स्वागत करते हैं दोस्तों। आज पूरी नाइट बारिश हुई है और रोड के दोनों साइड पानी है, ऊपर घने बादल भी हैं और खेतों में पानी भरा हुआ। दोस्तों बहुत अच्छी बारिश हुई कल रात को। ऐसे तो मौसम सुहाना ही है और बारिश होने से और भी अच्छा मौसम हो गया है। जब ये देखो दोस्तों, खेतों में पानी भरा हुआ है, लबालब खेत हो गया है, बहुत सुहाना मौसम हो गया है। ये देखो दोस्तों, पूरा बादल ही दिखाई दे रहा है। ये पहाड़ी है, इसमें भी हरियाली चालू हो गई क्योंकि 2 दिन से थोड़ी थोड़ी धीरे बारिश थी, जबरदस्त अच्छी बारिश थी। पूरा नाइट पूरा रात बारिश हुआ है। अभी 7 बजे हैं और बादलों के हिसाब से अंधेरा, थोड़ा थोड़ा अंधेरा है और बहुत खूबसूरत नज़ारा दोस्तों। ये देखो बारिश का मौसम, अभी ही बारिश रुकी, रात को पूरा रात बारिश हुई। पानी पड़ा है, ये देखो रोड के दोनों साइड पानी है। जय बजरंगबली। इतनी हवा है कि गाड़ी भी चलाना मुश्किल हो रहा है, बहुत हवा चल रही है। ये देखो दोस्तों, कितना खूबसूरत नज़ारा दिखाई दे रहा है। ये देखो, क्या बात है। दोनों साइड हरियाली, ऊपर बादल, खूबसूरत नज़ारा। रात को बारिश हुई है तो पूरा मौसम भी सुहाना हो गया है। बहुत खूबसूरत नज़ारा दिखाई दे रहा है दोस्तों। साइड पेड़ पौधे भी बहुत खूबसूरत हैं। पानी भी रोड के साइड में है क्योंकि रोड ऊंची होती है, इसके लिए भी पानी दिख रहा हुआ है। आकाश में घने बादल है। अभी 10 मिनट हुआ है, अभी बारिश हुई है, 7 बजे है। मानसून आ गया है बारिश का और ये साल मौसम विभाग ने अनुमान लगाया कि ये साल ज़्यादा बारिश होगी, अच्छी बारिश होगी। अच्छी बारिश होगी तो सबको फायदा है। ये सब रोड के साइड में हम जा रहे हैं अभी यहाँ पर पेट्रोल भराने, पेट्रोल पंप के ऊपर। ये देखो दोस्तों, यहाँ है पेट्रोल पंप भारत का, हम जा रहे हैं। दोस्तों इस पेट्रोल पंप पे डीजल नहीं मिला और हम आगे की ओर जा रहे हैं। पूरा कीचड़ है, गाड़ी चलाना भी मुश्किल हो गया है बारिश के हिसाब से। ये देखो दोस्तों, रोड के साइड में पानी पड़ा है, कितनी खूबसूरत हरियाली दिखाई दे रही है। बारिश का नज़ारा और सुबह सुबह और भी अच्छा लगता है।
छोटे गांव है यहाँ। यहाँ पर पानी का बना हुआ है, पुल बना हुआ है, नीचे से पानी जाता है। ये देखो दोस्तों, बारिश का पानी जाना शुरू हो गया है। ढलान है, बहुत खूबसूरत नज़ारा दिखाई दे रहा है दोस्तों। कितनी हरियाली दिखाई दे रही है, बादल है ऊपर और पेट्रोल जा रहे हैं इंजन पेट्रोल ऊपर डीजल भराने के लिए गाड़ी में। ये देखो दोस्तों, आ गया है पेट्रोल, हम यहाँ डीजल भराएंगे। डीजल भरा दिया गाड़ी में, अब हम जा रहे हैं आगे की ओर। दोस्तों हम चले हैं अपने काम की ओर। रोड के ऊपर पानी भरा हुआ है, कितना खूबसूरत नज़ारा दिखाई दे रहा है। बारिश का मौसम, ये बादल, ठंडी ठंडी हवा, बहुत खूबसूरत नज़ारा दिखाई दे रहा है। हवा भी बहुत है बारिश होने के कारण। ये देखो दोस्तों, कितना खूबसूरत नज़ारा है, ठंडी हवा चल रही है, क्या नज़ारा है। बहुत अच्छे पेड़ पौधे हैं रोड के दोनों साइड में, बहुत अच्छी हरियाली। यहाँ पर जंगल भी बहुत है और खेतों के साइड में यहाँ पर पूरे पेड़ पौधे हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर बारिश भी ज़्यादा होती है। पानी पूरे में बात करें तो एकदम ऊपर है, जैसे पानी की टंकी में कैसा पानी निकालते बाल्टी से, वैसे ही इतना ऊपर इधर पानी है। ये देखो कितना नज़ारा दिखाई दे रहा है। नज़ारा बाहर भी जाएंगे, ये साइड जाएंगे। ये देखो दोस्तों, रोड के साइड में बारिश का पानी भरा हुआ है, बहुत खूबसूरत नज़ारा। ये देखो दोस्तों, क्या नज़ारा है, क्या खूबसूरत दिखाई दे रहा है। और ये बगीचा है, लगाया हुआ है ग्राम पंचायत की ओर से, हर गांव में लगाया हुआ है। इसमें फूल दिखाई दे रहे हैं, बहुत खूबसूरत है। ये देखो दोस्तों, कितना खूबसूरत नज़ारा दिखाई दे रहा है। दोस्तों हम आ गए हैं गाँव के अंदर। ये देखो गांव का नज़ारा कितना खूबसूरत दिखाई दे रहा है। ये देखो बहुत खूबसूरत नज़ारा दिखाई दे रहा है। ये है दोस्तों गांव की गलियां, ये गाँव की गलियां हैं। नज़ारा देखो कितना खूबसूरत नज़ारा है। ये देखो दोस्तों, यहाँ पर पुराने नए मकान, सब तरह के मकान दिखाई दे रहे हैं, बहुत खूबसूरत नज़ारा है।
और बड़ा बना हुआ है। पेड़ पौधे बहुत अनगिनत पेड़ पौधे लगा हुए हैं इस फंक्शन हॉल में। ये देखो दोस्तों, बारिश का पानी इसमें भी भरा हुआ है। रात को बारिश हुई उसका पानी। और इस खेत में मकई डाली हुई है। Time is standing still as I let go of your cold hand. Eyes are wet but lips are dry, and all the things we'd planned were never what you wanted. We've been lying from the start. Guess I knew it, just ignored it. I let go of your cold hand. I guess I saw it coming, yet it took me by surprise. Oh, but if there's nothing left to cry for, then I will just crack a smile. Oh,